अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, एक नया डिज़ाइन और एक नई वीडियो लेकर आई हूँ। ये डिज़ाइन स्पेशली मैंने बच्चों के लिए बनाया है। आप चाहें तो अपने लिए भी बना सकती हैं। आइए हम इस वीडियो को शुरू करते हैं और देखते हैं कि ये डिज़ाइन हमने कैसे बनाया है। फेस मास्क बैंड का इस्तेमाल हम कैसे कर सकते हैं और मुकम्मल हो जाने के बाद इसका साइज़ कितना है। और हाँ, याद से अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, और अगर आपको वीडियो पसंद आ जाए तो प्लीज़ लाइक और शेयर भी करना मत भूलिए। आइए वीडियो शुरू करते हैं। हम मैजिक रिंग बनाएंगे इस तरह से, और इसके ऊपर हम एक चेन बना लेंगे। अब इस दायरे के अंदर 15 सिंगल क्रोशिया, 1 2 3 4 5, ये सब हमने इसी तरह से मुकम्मल करने हैं। 15 सिंगल क्रोशिया मुकम्मल हो गए। अब हम इस डोर को खींच लेंगे। स्लिप स्टिच की मदद से इसे हम बंद करेंगे। अब यहाँ पर 5 चेन, 1 2 3 4 5 चेन्स। पहली चेन को स्किप करके दूसरी चेन के अंदर सिंगल क्रोशिया, तीसरी के अंदर हाफ डबल क्रोशिया, चौथी के अंदर डबल क्रोशिया, और पांचवी के अंदर डबल क्रोशिया। एक दो चेन्स को स्किप करके तीसरी चेन के अंदर स्लिप स्टिच की मदद से इसे हम बंद करेंगे। फिर 5 चेन्स, 2 3 4 5, पहली चेन को स्किप करेंगे, दूसरी के अंदर सिंगल क्रोशिया, हाफ डबल क्रोशिया, डबल क्रोशिया, फिर डबल क्रोशिया। यहाँ से हम 2 स्टिच को स्किप करेंगे, तीसरे स्टिच के अंदर स्लिप स्टिच की मदद से इसे हम बंद करेंगे। इसी तरह से हम मज़ीद 3 और बनाएंगे यहाँ तक। ये हमने 5 कोने बना लिए हैं इसके। अब हम लास्ट में हैं, यहीं से हम इसको गुजार कर स्लिप स्टिच की मदद से इसे बंद कर देंगे। अब हमने इसको मुकम्मल किया है। 15 सिंगल क्रोशिया, एक कोना और 5 चेन से पहले स्टार को हम किसी भी कोने से इसको जोड़ लेंगे स्लिप स्टिच की मदद से, इस तरह से। अब हम पहली चेन को स्किप करके दूसरी चेन के अंदर सिंगल क्रोशिया, दूसरी के अंदर हाफ डबल क्रोशिया, और तीसरे के अंदर डबल क्रोशिया, चौथे के अंदर भी डबल क्रोशिया। एक दो स्टिच को स्किप करके तीसरे के अंदर स्लिप स्टिच की मदद से इसको हम जोड़ लेंगे, इस तरह से। फिर से 1 2 3 4 5 चेन्स, और दूसरा ये अगला सिरा इसका हम पकड़ के स्लिप स्टिच की मदद से इसे बंद करेंगे। पहली चेन को स्किप करेंगे और दूसरी के अंदर सिंगल क्रोशिया, तीसरी के अंदर हाफ डबल क्रोशिया,
फिर डबल क्रोशिया, फिर डबल क्रोशिया। एक दो स्टिच स्किप करके तीसरे के अंदर स्लिप स्टिच की मदद से इसे बंद करेंगे। अब ये मज़ीद हम 3 और बनाएंगे। 2 स्टार बन चुके, अब हम तीसरा स्टार मुकम्मल करेंगे। 3 कोने इसके बना लिए हैं, 5 चेन, और इसको हम यहाँ से जोड़ देंगे। स्लिप स्टिच की मदद से पहली चेन को हम स्किप करेंगे, दूसरी के अंदर सिंगल क्रोशिया, तीसरी के अंदर हाफ डबल क्रोशिया, डबल क्रोशिया और फिर डबल क्रोशिया। एक दो और ये तीसरे के अंदर इस तरह से। अब 5 चेन्स और अगले कोने को भी हम इसी तरह से स्लिप स्टिच की मदद से जोड़ देंगे। पहले को स्किप करके दूसरे के अंदर सिंगल क्रोशिया, डबल क्रोशिया, हाफ डबल क्रोशिया सॉरी, डबल क्रोशिया और फिर लास्ट में भी डबल क्रोशिया, और हम यहाँ पर इसको स्लिप स्टिच की मदद से जोड़ देंगे। ये अब हम एक्स्ट्रा डोर काट लेंगे। एक्स्ट्रा डोर हमने काट दी। अब इन डोर की मदद से ये बटन हम यहाँ लगाएंगे। फेस मास्क बैंड बनकर मुकम्मल हो गया और बटन भी लग चुके हैं। ये देखिए, उम्मीद करती हूँ मेरी आज की वीडियो आपको पसंद आएगी। पसंद आए तो प्लीज़ इसको लाइक और शेयर कीजिए, और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए। बहुत जल्द अपनी नई वीडियो के साथ फिर आऊँगी, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।